जीविद पुत्रिका जीतिया वरत दो हजार चौबेस दिन वर तारीक अस्टमी तिथी कब शुरू होगी पारण कब करें नहाय खाय की तिथी वर पूजा वे थे आज हम इस वेडियो में आपको बताएंगे साल 2014 में जीविद पुत्रिका या जीतिया वरत कब हैं पूजा का शुबूरत महत्व पारण और इसकी पूजा दिथी के बारे में हलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका आपके अपने चैनल उपचार नुस्खे में पंचाम के अनुसार हर साल जीविद पुत्रिका वरत अश्विद मास्की कृष्ण पक्सकी अस्टमी तिथी को रखा जाता है यह वरत माताओ द्वारा संतान की दिरभाईयों और उनके सुखमे जीवन के लिए रखे जाने वाले वरतों में से एक है इसे जीतिया वरत भी कहते हैं इस दिन महिराया प्संतान की दिरभाईयों आरूपिक और सुखमे जीवन के लिए फूरा दिन नर्जल वरत रखकर भगवान जीवो त्वाहन की पुजा करती हैं आईए जानते हैं साल दोहजार चौविस में जीवित पुत्री का वरत कव है पूजा का शुव मूरत और इसकी पूजा विदी क्या हैं जीवित पुत्री का वरत शुव मूरत दोहजार चौविस जीतिया व्रत का पारण होगा 26 सितंबर 2020 जीवित पुत्रिका व्रत पुजाबे थी जीवित पुत्रिका की देनास्तान के बाद साफवाज से धारनकर पुजा इस Candler गुषासे निर्मित सूरे नारर और जीकुतवान की व्रतिमा को इस्दान कराकर इस्थापित करें प्रतिमा की समक्ष दूर्दीप जलातर नेवेड दिपुष्प रोली फल आदी अन्पित कर आरती करें इसके बाद मिठाई का भोग लगाए पूजा के बाद जीवित पुत्र का वरत कता पड़ें इस वरत में माताय सप्तमी तिथी को यानी नहाय खाय को सुर्यास्त से पहल और जल करहन कर वरत की शुरुवात करती है और अस्टमी तिथी को पूरे दिन रिजर वरत रप्ति हैं अगले दिन 9 मी तिथी को वरत का वारन करना चाहिए जीतिया व्रत का महत्वर शास्त्रों के अनिसों जीतिया व्रत कटिन व्रतों में से एक माना जाता है यह व्रत तीन दिनों तर चलता है मानिता है कि जीवित पुत्रिका व्रत संतान की दीरभायों और सुखी जीवन के लिए रखा जाता है इस व्रत के प्रभाव से स संतान को दिवायों प्राप्त होती है मानिता है कि जो महिलाएं इस व्रत को पूरे विदी विदान से करती हैं उनकी संतान पर किसी भी तरह की परिशानी नहीं आती जीतिया व्रत का पारण धानमिक मानिताओं के अनुसार किसी भी व्रत के बार व्रत का पारण करना ज़रूर की परंपरा है ब्रत का पारह नौमी की सुभा किया जाता है जित्या ब्रत का पारह सुर्यों दर से लेकर दोपहर तक किया जा सकते हैं अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारिया पसंद आई हो तो आप उप्चार्ण उसके चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर करना ना भूले